तो ये गाड़ी है महिंद्रा का XUV 500 आप देख सकते हैं। और ये आपका महिंद्रा का लोगो रहा, ये आपका XUV 500W10। इसमें इशू क्या हुआ था कि, और ये जो इसका जो ईयर है मैन्युफैक्चरिंग ईयर आप यहाँ पे देख सकते हैं, BF करके आ रहा है, मतलब B हो गया 2010 और F जो हो गया ये छठा लेटर है, तो जो 2016 मॉडल हो जाएगा आपको यहाँ पे। अगर फोकस करके दिखाएं तो दिखेगा आपको BF, ठीक है। इसमें इशू क्या आया था कि आप यहाँ देख सकते हैं कि इसकी वायरिंग जो है चूहे ने काट डाली थी, तो जो हमने वायरिंग था उसका जो सॉल्यूशन है वो कर दिया हुआ है। यहाँ पे देखिए टेपिंग कर दिया है इसकी वायरिंग। और ये पुश बटन गाड़ी है, जिसका ये पुश बटन है और ये हमारा पुश बटन स्टार्ट है। तो जैसे हम यहाँ से इग्निशन ऑन करते हैं, देखिए ये ऑन होने के बाद क्या हो रहा है, चेक इंजन लाइट आ रहा है, बट ये इंजन की लाइट ब्लिंक कर रही है। तो जो इंजन की लाइट ब्लिंक कर रही है जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं होगा। तो अगर हम इसकी न्यूट्रल करके यहाँ से अगर सेल्फ मारें, क्लच पे पैर रखने के बाद, ये देखिए हमने क्लच दबा के रखा है, सेल्फ मारते हैं तो कुछ कुट कट नहीं आ रहा है, ठीक है। और तो ये प्रॉब्लम कहाँ से है वो देखेंगे। और सबसे पहले उसके लिए हमने अपना लॉन्च का जो स्कैनर है ये लगा दिया है। ये हमारा कनेक्टर में लाइन आ रहा है, ये पुश बटन है, यहाँ पे हम चाबी रखते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर ये जो हमारा स्कैनर है उसके अंदर जाके देखेंगे क्या क्या फॉल्ट है उसका। तो उसके लिए सबसे पहले आपको स्कैन प्लस एस पे क्लिक करना है, यहाँ लोकल डायग्नोसिस में जाना है, ACN में जाएंगे। उसके बाद फिर आपको यहाँ महिंद्रा इंडिया पे क्लिक करना है और वर्जन है 14.80, ठीक है, ओके करेंगे। और इस गाड़ी को स्कैन करके देखते हैं कि आखिर में इसका फॉल्ट क्या क्या आ रहा है। व्हीकल सिलेक्शन में जाएंगे, पैसेंजर व्हीकल है, XUV 500 में क्लिक करेंगे, हेल्थ रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा आपको 2 से 3 मिनट तक का। और ये 0 to 100% जाएगा। और इसमें जो जो फॉल्ट रहेगा, जैसे कि देखिए आपको EMS में नो फॉल्ट दिखा रहा है, तो ये कुछ वायरिंग के रिलेटेड फॉल्ट होंगे या फिर इंजन लॉक होगा उसका फॉल्ट होगा। तो सारे फॉल्ट आने के बाद आपको क्या करना है कि पूरा फॉल्ट क्लियर करना पड़ेगा और फिर आपको इसका EMS ECU अनलॉक करना पड़ेगा, क्योंकि इसके इंजन लॉक है जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पा रही है। तो इसका थोड़ा देर वेट करेंगे और 100% होने का वेट करेंगे। और ये पुश बटन गाड़ी है, जैसे देख सकते हैं आप, ये पुश बटन गाड़ी है, इसका ये चाबी रहा हमारा, बट गाड़ी स्टार्ट हो नहीं रहा है। वायरिंग कट होने की वजह से इसका जो प्रॉब्लम हुआ होगा कि बार बार पार्टी ने सेल्फ मारा होगा, बट गाड़ी स्टार्ट नहीं हुएगी, गाड़ी सेफ मोड में चली गई। तो इसी कंडीशन को सेफ मोड भी बोलते हैं, EMS ECU लॉक्ड कंडीशन भी बोलते हैं, इंजन लॉक वगैरह भी बोलते बहुत लोग, ठीक है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ये प्रॉब्लम अगर आता है आपकी गाड़ी में तो उसको कैसे सॉल्व करना है और ये स्कैनर का इस्तेमाल कैसे करना है, ताकि आपको इसका इस्तेमाल करके आपके प्रॉब्लम को डिटेक्ट करके सही कैसे कर सके। इसका बैटरी भी थोड़ा सा डाउन है, 11.77 वोल्ट दिखा रहा है यहाँ पे। तो अगर बैटरी इसकी नहीं लेती है तो हम इसका सपोर्ट भी देंगे। फिलहाल हमें स्कैनिंग कर लिए, 93% हो गया। तो कुछ फॉल्ट आ रहे हैं इसमें, जो मेन फॉल्ट है स्टार्टिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है वो भी आपको यहाँ पे हम पॉइंट आउट करके दिखाएंगे कि कौन कौन सा फॉल्ट है जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा है और क्यों आया होगा वो फॉल्ट, वो भी हम बता देंगे आपको। तो ये हमारा पूरा ऑलमोस्ट होने वाला है 100%, थोड़ा सा और टाइम लेगा। देखिए पैसिव कीलेस एंट्री यानी पुश बटन के लिए जो होता है वो सिस्टम डाला हुआ है। बाकी आपका इंफोटेनमेंट सिस्टम में 2 है, एयर बैग का कुछ लाइट वगैरह आ रहा है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर MBFM वगैरह का भी है, ठीक है दोस्तों। तो थोड़ा सा और टाइम लगे। देखिए अब ये हमारा आ गया निकल के। जो फॉल्ट मेन है हमारा, जो इमलाइजर की लाइट ब्लिंक करे, वो देखिए P183B इमलाइजर एरर फॉर मैक्सिमम नंबर ऑफ रन अगेन, यानी कि बार बार सेल्फ मारने की कोशिश की गई जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं भी हो रहा था, फिर भी बार बार सेल्फ मारिएगा तो ये कोड आ जाएगा, गाड़ी सेफ मोड में चला जाएगा। P1832 फेमस कोड, P183 है फेमस कोड, जो ये तीनों करंट में है। उसके बाद फिर आपको नीचे जाके दिखाते हैं पैसिव कीलेस एंट्री में, यहाँ देखिए B12D00 नो इज EMS चैलेंज, ये भी एक इमलाइजर लॉक का कोड है, ठीक है। अब यहाँ से रिपोर्ट पर क्लिक करके रिपोर्ट बना लेते हैं सारे फॉल्ट का, ठीक है। यहाँ से सेव कर लेते हैं, बैक जाएंगे, क्लियर DTC करते हैं और इस पर क्लिक करते हैं। तो एक ही बार में देखते हैं सारा फॉल्ट क्लियर हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर नहीं क्लियर हो रहा है तो बाकी कौन कौन से फॉल्ट बच रहे हैं वो भी देखेंगे। तो हमारा लगभग फॉल्ट क्लियर हो रहा है और जो बाकी के फॉल्ट वो देखेंगे कि क्या क्या बच रहा है।
ठीक है दोस्तों, तो वीडियो पूरा देखिएगा तभी समझ में आएगा कि अब देखिए जो मेन फॉल्ट है वो आपको सामने आ चुका है। P183 BW0 इमलाइजर फॉर मैक्सिमम नंबर ऑफ फ्लोमेकेंट, P1832 इमलाइजर ऑथेंटिकेशन एरर, P183 है इमलाइजर नॉट प्रेजेंट इन द व्हीकल। यही 3 मेन कोड है जिसकी वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रहा। बाकी सब क्लियर हो गया है, ठीक है। बाकी ये EPS कार है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमारा मेन ये है, इसको सॉल्व करने के लिए। और ये जो आपका लाइट ब्लिंक कर रहा है उसी की वजह से ब्लिंक कर रहा है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना है, आपको यहाँ से जाना है बैक, फिर से बैक जाना है, वापस से बैक जाना है, एक बार और बैक जाएंगे, इमोबिलाइजर में जाएंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं EMS ECU अनलॉक आ रहा, ये वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। ऑटो आइडेंटिफाई पे क्लिक करेंगे। अब कह रहा है कि प्लीज़ कंफर्म योर सिस्टम सिलेक्शन इज करेक्ट, यस पे क्लिक करेंगे। हमारा EMS ECU अनलॉक सक्सेसफुल हो गया। स्विच ऑफ करने के लिए बोला है 1 मिनट के लिए, ओके करेंगे और यहाँ से स्विच ऑफ कर देंगे। स्विच ऑफ कर दिया और थोड़ा देर के लिए वेट करेंगे, ठीक है। अब थोड़ा देर बाद इसको क्या करेंगे, हम स्विच ऑन कर लेते हैं। यहाँ से स्विच ऑन किए, देखते हैं आप क्या कंडीशन है। देखिए ये लाइट आके और चली गई, पहले ये आके और ब्लिंक कर रहा था। एक बार वापस स्विच ऑफ करते हैं, फिर से स्विच ऑन करेंगे। देखिए ये आके ब्लिंक कर रहा था, बट अब ये मतलब गाड़ी का ECM अनलॉक हो गया तो चला गया है। अब यहाँ से जाते हैं बैक जाएंगे, व्हीकल सिलेक्शन में जाएंगे, पैसेंजर व्हीकल में जाएंगे, XUV 500 सिस्टम सिलेक्शन, डायरेक्ट EMS में जाके जो 3 फॉल्ट आ रहा था वो भी देख लेते हैं क्लियर करके, ठीक है। अब यहाँ पर से हिल्ड में आ गया सब, इसको जाते हैं क्लियर, फॉल्ट कोड करके इस पर क्लिक कर देते हैं, ओके करेंगे, रीड फॉल्ट कोड करेंगे। देखिए नो ट्रबल कोड आ गया। अब हम क्या करते हैं, गाड़ी को न्यूट्रल कर लिया, अब इस सेल्फ मार के देखते हैं। हमारा क्लच को प्रेस कर दिया है और सेल्फ मारते हैं। देखिए हमारा गाड़ी स्टार्ट हो गया दोस्तों। इस तरीके से आपको इंजन का आवाज़ सुनाई दे रहा होगा। और ये जो हमारा गाड़ी था, वापस से एक बार हम इसको स्विच ऑफ करेंगे, फिर से स्विच ऑन करते हैं। देखिए स्टार्ट हो गया गाड़ी, सारे लाइटें भी बंद हो गई। वापस आगे जाते हैं इंजन की तरफ, वहाँ से आवाज़ सुनाते हैं। देखिए ये हमारा गाड़ी, इंजन का आवाज़ सुन सकते हैं, स्टार्ट हो गया दोस्तों। तो इस तरीके से हमने जो लॉन्च का स्कैनर है उसका स्टार्ट इस्तेमाल करके, ये हमारा स्कैनर है, इसका इस्तेमाल करके ये XUV 500 2015-16 मॉडल स्टार्ट कर दिया दोस्तों। थैंक यू फॉर वाचिंग, हैव अ नाइस डे। प्लीज़ लाइक एंड शेयर माय वीडियो एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू, बाय बाय।